इल्विका मैम, आपका कॉल आया है, प्लीज कॉल पर बात करें, अर्जेंट बात करनी है आपसे। इल्विका जी प्लीज कॉल पर बात करें, बहुत ही अर्जेंट बात करनी है, आपकी मौसी का फोन आया है, प्लीज पिकअप द कॉल। प्लीज फोन पर बात करें और बात करें। सुबह से 5 बार फोन कर चुके हैं। इल्विका जी प्लीज बात को समझकर फोन पर बात करें।